ये लो भैया पैसे, और जो आपने पीसी बिल दिखाया था ना मुझे, बस वो दे दो मुझे तो अब। 50,000 वाला? हाँ जी। अच्छा 50,000 गड्डी लग रही है। हाँ बिल्कुल लेकर आए। तो गाइस दिवाली के पहले अगर आपका 50,000 रुपीज बजट है तो आप इन्फिनिटी गैजेट आ जाना। आपको मिलेगा RTX 3050 के साथ एक लेटेस्ट पीसी बिल्ड, जिसमें एक बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर और कम से कम 16 GB रैम हम इसके अंदर यूज किए। फुल वीडियो जाकर के देख लो, एग्जैक्ट पता चल जाएगा। तो इन्होंने तो इनका एक गेमिंग पीसी परचेज कर लिया है सिर्फ 50,000 रुपए में। तो अगर आपको भी चाहिए और दिवाली के पहले चाहिए तो जरूर आना इन्फिनिटी गैजेट्स, नेहरू प्लेस, न्यू दिल्ली, ताकि आपको मिल सकेगा बहुत ही अच्छे ऑफर्स और बहुत ही अच्छा पीसी बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में।